हम पहुंच गए चिड़ियाघर। अपना कोई भी सामान हो वो आप यहाँ पे जमा करा सकते हो, 5 रुपये में जमा हो जाएगा। और क्या नाम है, 40 रुपये सीनियर सिटीजन के, 5 साल तक का बच्चा फ्री टिकट, और 80 रुपये लगेंगे अडल्ट के। ठीक है जी। ऑनलाइन टिकट होती है, ऑनलाइन टिकट अपनी करा करके आए खरीद के। ठीक है जी। और यहाँ पे आकर के स्कैनर पे स्कैन कर दे बस। ठीक है जी। अब आगे चलते हैं। दिखाता हूँ तुम्हें शेर पूछ बंदर। ठीक है जी। दिख रहा है, आगे से लेता हूँ। ये देखो, दिख रहा है। देखो, ये है शेर पूछ बंदर। हाँ, देख सकते हो आप। मेरा भाई पूरी एक्टिंग कर रहा हूँ ना बुलाने की। ठीक है जी। अरे अभी देख सकते हो आप किस तरीके से कार्रवाई करने के लिए तैयार बैठा है। आया देख ले। चलो अब और भी दिखाता हूँ। जो आपने देखे होंगे अपने यहाँ नॉर्मल हर जगह देखने को मिलते हैं। ठीक है जी। अभी और दिखाते हैं आपको पाड़ा हिरन। ठीक है जी। ये रे, ठीक है जी। ओ उधर भी है और बहुत सारे। ठीक है। अभी ये देख लो। ठीक है जी। चलो और दिखाता हूँ। तो सफाई का पूरा ध्यान रखा जाता है यहाँ पे। ये यहाँ पे घास काटी जा रही है जो जंगली घास हो जाती है। ठीक है जी। ये भाई सफाई करते हैं, कार्रवाई पूरी होती है। और चलो आगे दिखाता हूँ। और देख सकते हो ओ बैठा झुंड का झुंड। ठीक है जी। ठीक है जी। और दिखाते, कान खड़े कर लिए गए जी। ये देख सकते हो जी। ठीक है जी। पूरी कोशिश करिए नज़दीक से दिखाने की, और चल के आगे दिखाते हैं। ठीक है जी। ये देख सकते हो आप कार्रवाई। ये देख सकते हो आप। ठीक है। ये देखो। सही है ना ना, हमारी भी ड्यूटी है भाई। तो इतना नजदीक से कोई दिखाएगा नहीं आपको जितना नजदीक से हम दिखा रहे हैं। ठीक है जी। ये देखो, ये कौवे इनको परेशान कर। ये है बारहसिंगा। बारहसिंगा कहाँ है? हाँ वही है। हाँ ठीक है जी। ये इसके बच्चे और ये बैठ रहे। ठीक है जी। ये देखो और दिखाता हूँ आगे गौर। ठीक है जी। अभी दिखाता हूँ। ये देखो भाई जंगली भैंस। ये देखो भाई यार, ये देखो। ठीक है जी। और दिखाता हूँ अभी को गीदड़ दिखाता हूँ। ठीक है जी। बने रहिए। ठीक है जी। क्या आया? हाँ भाई, अरे क्या अभी आएगा? आजा जल्दी आजा, सुनाई नहीं दे रही? आ जल्दी राउंड मार। ये आ गया जी। ठीक है जी। चलो अब और दिखाता हूँ कॉमेडी। ठीक है जी। ये देखो। ठीक है जी। वो दुख चुरी। ठीक है जी। चलो अब और दिखाता हूँ। ठीक है जी। कहाँ है? किधर गए? खुद ही बात कर लेना। चलो अभी दिखाता हूँ।
ये रहा जी, ये देखो ये वाला हिरन ही था। चलो जी और दिखाते हैं। अब नजर नहीं आ रहा था भाई, तुम्हारे लिए तुम्हारा भाई यहाँ से क्लियर दिखाया। पंगे लेता हुआ उससे। और ये देख सकते हो किस तरीके से कौवा देगा इसे पप्पी। और ये प्लानिंग कर ली, ठीक है जी, दे दी दे दी दे दी। लेता रहा बेटा पप्पी, जा रहा हूँ मैं। देखो मोर नाचता हुआ, मोरनी पे झलक देता हुआ, डांसिंग देखो, ठीक है जी, देख सकते हो नीला पीला मकाओ। ये देखो, हाँ क्या हाल है? बोल नहीं रहा, नाराज चल रहा भाई, ठीक है जी। बोल ले ना, बोल ले भाई, नाराज चल ले। घने दिन में आया हूँ ना इस मारे। चलो कोई ना, और दिखाता हूँ। हरा, हाँ ये लग रही चोच से चोच बिठाए कार्रवाई कर रहे हैं, ठीक है जी। और दिखाता हूँ। अरे ये देखो, हाँ भाई अच्छे लग रहे हो मलूक, झूला झूल लो मामलो, क्या कह रहे हो, ठीक है जी। और दिखाता हूँ अभी, सफेद तोता, इसका ब्रेकअप हो गया, ठीक है जी, तो इसे सफेद हो गया। चलो जी और दिखाते हैं। अफ्रीकी तोता देख लो भाई, ऐसा होता अफ्रीकी, ठीक है जी। दोनों लग रहे हैं मालिश करने में, ठीक है जी। और दिखाता हूँ, सो रही थी जगा दी मैंने। ओए ओए, ये देखो भाई, ठीक है जी, देख रही है, घूर रही है, गोल्डन फेजेंट। ओए ठीक है जी, कार्रवाई कर रही है, ठीक है जी। ये देखो, ये देखो, ठीक है जी। ठीक है, ये कुछ इस तरीके से है। ये देखो, सफेद मोर, ठीक है जी, इंडियन मोर, ये देखो, देख रहा। चलो जी और नमन तोता, अरे बेटे देखो जी, और दिखाता हूँ। ये काला मुर्गा, ओ बेटा, ठीक है जी। और ये रहा, ये बेटे, ये रे जी, ठीक है जी। ये ऐसे आई लायन, अभी दिखाते हैं। ये रहा, ये बेटा, दिखाता हूँ, ले ये देखो जी, ये रहा, ये जा रहा। इसको आ गया, इसको आ गया, है ना। थैंक यू।